आज से कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो डाला था जहां पर इनकी पूरी स्पाइन टेढ़ी थी, इनको पैर में बहता हुआ दर्द था, काफी परेशान थे। हमने यहीं हमारी ऑन साइट पे इनको लेटाकर इनका स्पाइन का एडजस्टमेंट किया था। आज ये 1.5 महीने बाद में वापस कुछ कट्टे डिलीवर करने हमारे पास में आए और उन्होंने बताया कि इनका जो पेन था वो काफी अब ठीक हो चुका है। क्या क्या दिक्कत थी आपको? बहुत काफी दिक्कत थी, पूरी चट्टन सी पड़ती है, नीचे ऊपर तक करवा तक बैठा भी नहीं जाता। बिजली कितने पैसे लगा चुके थे इसके ऊपर? 15-20 हजार रुपए ले लिए थे, 2 साल करीबन दुबई रही थी। और ये मेरे पास में कितना ट्रीटमेंट किया आपने? ज्यादा 3 बार आपने चेक किया है। 3 बार चेक में पूरा पेन बिल्कुल ठीक? हाँ बिल्कुल ठीक है, अभी तो हाल फिलहाल कुछ नहीं है। अरे थैंक यू।